ईरान से मुसलसल दरामदात और सबात व सिंध से महदूद सप्लाई के बायस टमाटर की कीमतें 600 से 700 सौ रुपये फील किलो तक पहुँचने के बाद कम होना शुरू हो गई ताजरों के मुताबिक पंजाब में हालिया बारिशों और सैलाब से टमाटर की फसल को शदीद नुकसान हुआ जबकि सिंध की फसल बड़ी हद तक महफूज है और नई फसल की आमद शुरू हो गई है कराची में ईरानी टमाटर दो सौ रुपये फी किलो फरोख्त हो रहा है जिससे आवाम को वक्ती रिलीफ मिला ताहम ताजरों ने ख़बरदार किया है कि मौजूदा हालात बरकरार रहे तो अगले साल बाहर में टमाटर की किल्लत और कीमतों में इजाफा मतवक़ है पंजाब में रोज़ाना टमाटर लाने वाले ट्रकों की तादाद एक सौ पचास से दो सौ से घट कर बीस तीस रह गई जबकि ईरान से रोज़ाना सत्तर नबे ट्रक पहुँच रहे हैं ईरानी टमाटर के नरक आठ नौ किलोग्राम के पैकेट के लिए एक हज़ार पंद्रह सौ रुपये तक आ गए हैं जो पहले पच्चीस सौ चार हज़ार रुपये थे पाकिस्तान फ्रूट एंड वेजिटेबल्स एसोसिएशन के अहमद के मुताबिक बारिशों सैलाब और अफगानिस्तान से सप्लाई मतली ने बहरान बढ़ाया है माजी में भारत से दरामदाद बंद होने के बाद ईरान वाह रह गया है उन्होंने तजवीज़ दी किमत बहरान से बचने के लिए टमाटर की दरामदा पर ड्यूटी व टैक्स में नरमी पैदा करी जैसा कि प्याज के, के बहरान के दौरान किया गया था वैसे तो हम घरों की तो पर टमाटरों से टमाटरों की छोटी बहुत ऐसी फसल हम खुद बना सकते हैं जिससे कि हम अपने घर के साल भर के टमाटरों की ज़रूरत खुद पूरी कर सकते हैं हमारे आवाम को इस जानब तवज्जो करनी चाहिए अब तो यूट्यूब पर हर तरह की वीडियोस मौजूद हैं जिनको आप फॉलो करते हुए अपने घर की छतों पर टमाटर की फसल बना सकते हैं लगा सकते हैं